हेलो दोस्तों, कैसी हो सब लोग। हम खिलौनों की तलाश में निकली, तो चलो चलो क्या मिलती है। वाह, ये क्या है। देखो सुपर बाइक। वाह देखो कितना से है दोस्तों। देखो हम यहाँ से रख देते हैं, रास्ते में रख देते हैं। वाह ये क्या है, टूरिस्ट बस। देखो दोस्तों कितना से है। देखो दोस्तों हम यहाँ से कलेक्ट करते हैं। वाह बिग रेड ट्रक। वाह कितना से है। देखो देखो बहुत सुंदर। हम यहाँ से बस्ते में रख देते हैं। ये क्या है। ओहो ये क्या है, रेड ट्रक। वाओ आर्मी जीप कार, बहुत सुंदर। देखो दोस्तों कितना से है। देखो हम कलेक्ट करते हैं, बस्ते में रख देते हैं। वाह दोस्तों ये क्या है, जेसीबी है। वाह देखो कितना से है दोस्तों, बहुत सुंदर है। हम यहाँ पे रख देते हैं। ऑयल टैंकर कितना ब्यूटीफुल है। देखो देखो कितना सुंदर है। हम बस्ते में रख देते हैं। वाह क्या है, सिटी क्लीन ट्रक। वाह कितना सुंदर है, कितना अच्छे टॉयज है। देखो देखो हम यहाँ से रख देते हैं। वाह देखो एनिमल कार है, कितना से है, बहुत ब्यूटीफुल। हम ऐसे रख देते हैं। वाह स्पाइडरमैन बस, डबल टिकट है, कितने अच्छे है। देखो दोस्तों देखो हम ऐसे रख देते हैं। वाह ये क्या है, मिनी ट्रक। देखो देखो कितना मिलती है। दूसरा तीसरा मिलती है। हम बस्ते में रख देते हैं। आयरन मैन इसे रख देते हैं। वो क्या है, थोर। स्पाइडरमैन कितना सुंदर है, हम इसे रख देते हैं। वाह हेलीकॉप्टर है, उड़ती है। हम कैसे रख देते हैं। कितना से ट्रेन बोगी का है। ये क्या है, बेबी स्कूटर। देखो देखो कितना से है, बेबी स्कूटर है। हम ऐसे रख देते हैं। बस है, कितने ऐसे हैं। हम ऐसे रख देते हैं। बाइक है, पुलिस बाइक, कितना ऐसे है। देखो दोस्तों वाह नाइस ऑटो है, कितने ऐसे हैं। देखो देखो वाह दूसरा ऑटो है। वाह पिंक कलर ऑटो, कितना ऐसे है। देखो वाव सुपर कार। वाव अस्थिर, बहुत सुंदर। देखो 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 म्यूजिक भी है। वाव दूसरा स्कूटर है, कितना सुंदर है। देखो देखो बहुत अच्छी है। प्राइवेट कार कितना सुंदर है। देखो दोस्तों देखो देखो। बाय बाय दोस्तों।